It's Shalini. Welcome back to my YouTube channel. I really hope you guys are doing well. I'm posting and filming a proper YouTube content after 2 weeks almost. Last week, ek video jana tha mere channel pe, but because of some unfortunate incident, I couldn't complete that video. And that unfortunate incident is that I got a skin burn right here, lips ke pass. More about the skin burn in upcoming videos. But in today's video, I'll be doing brown skin makeup therapy video. So this is a series on our channel wherein we discuss about reality of skin and makeup. And I always talk about how skin and makeup looks like in real life. In our last brown skin makeup therapy video, we discussed about your skin concern and also my skin concern. Wo wala video aur aaj ka video, trust me, my skin has been doing so much better. Let me give you a close-up shot of my skin. On the right side of my face, you guys can see that I have like acne marks all over my face. Around my lips, you guys can see I have pigmentation. Aur lips ki corner mein, there is a skin burn, wo jo pinkish skin dikh raha hai, that is like a skin burn jo ki heal ho chuka hai almost. And on the left side of my face, again, I have acne marks. Ek aadhi pimple bhi dikh raha hoga, jo ki thoda bahut aise dab chuka hai. My forehead is darker as compared to the rest of my face. I also have under eye dark circles. So this is the current status and reality of my skin. Now let's begin with a quick simple skincare, jo ki makeup look ko achhe se baithne mein, long lasting banane mein kaafi madad karega. Aur aaj ka makeup look jo hai na, this is inspired by Alia Bhatt. Recently, maine Brahmastra dekhi. Usme Alia Bhatt ka jo look tha na, ye wala, mujhe wo kaafi zyada pasand aaya. Like, wow, this is so appropriate for like Durga Puja and coming festive and wedding season. So easy to create and her makeup looks so beautiful. So I so wanted to create this makeup look for Durga Puja, but haan, haadsa ho gaya mere saath, toh main wo post nahi kar pai. But anyway, koi baat nahi, abhi festivals khatam nahi hue. So let me just tie my hair first. I'll be right back. I am back. I tied my hair in a ponytail. Thoda sa loose rakha hai ponytail taki mere curls kharab na ho. I also washed my entire face. Thoda sa zoom in bhi kar liya maine aap log ko. And it's time to apply some lip balm. This lip balm has pink tint. My skin is damp currently. अभी एकदम recently धोया मैंने face को, so उसी damp skin के ऊपर ना, I'll be applying 10% niacinamide serum. Alia also loves to apply niacinamide serum on her face. You know, अगर आपने Alia का skin care routine देखा होगा तो niacinamide is really great for like acne marks and acne scar, and this is a really good brand. I'm almost done with this product. This is by Dr. Shades. So just taking the entire drop of this and just gonna pat it into my skin. मैंने टोनर स्किप कर दिया है आज. डैम्प स्किन के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ. अगर मेरी स्किन थोड़ी ड्राई फील होती ना तो टोनर स्किप नहीं करती, मैं टोनर पहले अप्लाई करती. जस्ट गोना फैन माय फेस, गिव इट लाइक कपल ऑफ सेकंड्स ताकि अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए मेरे स्किन में. उसके बाद आई बी मूविंग ऑन टू नेक्स्ट स्टेप, दैट इज अप्लाइंग सनस्क्रीन. दिस इज अगेन बाय द ब्रांड डॉक्टर शेड्स. इस सनस्क्रीन में ना हाइलोरोनिक एसिड भी है, सो आई कैन स्किप माई मॉइस्चराइजर. इसकी वजह से ये वाला सनस्क्रीन मैंने चूज किया है आज. जस्ट अप्लाइंग लिटिल एक्स्ट्रा सनस्क्रीन अराउंड माई लिप्स. आजकल लिप्स के आसपास ना ड्राइनेस बड़ी फील होने लगी. Alright, so I'm gonna wait for at least 10 minutes ताकि ये जो स्किन केयर किया है that can absorb into my skin completely. अच्छे से सेट हो जाए, बैठ जाए, उसके ऊपर मैं मेकअप शुरू करूंगी. ओके, स्किन केयर अच्छे से सेटल हो चुका है. नाउ आई बी यूजिंग दिस ऑरेंज कलर करेक्टर जस्ट अराउंड माई लिप्स, क्योंकि पिगमेंटेशन है ना लिप्स के आसपास, तो मैं नहीं चाहती कि फाउंडेशन या कंसीलर एशी लगे. सो दिस ऑरेंज कलर करेक्टर इज गोना हेल्प टू कैंसिल आउट द पिगमेंटेशन. आप चाहो तो एक डार्कर कलर का कंसीलर लेके भी ना कैंसिल कर सकते हो पिगमेंटेशन. दैट ऑल्सो वर्क्स रियली वेल. थोड़ा सा चिन में भी यूज कर लेती हूँ. आई एम गोना गिव दिस 2 मिनट्स एटलीस्ट ताकि ये सेट हो जाए मेरे फेस पे. तब तक मैं कंसीलर अप्लाई कर लेती हूँ. सो कंसीलर के लिए मैं 2 डिफरेंट शेड यूज करूंगी. दिस इज Maybelline HD Fine Concealer in the shade Caramel, and this is Pack Take Cover Concealer in the shade Birthday Suit. The concealer is 1 shade lighter than this concealer shade. I'll be using this concealer to hide the under eye dark circles, so inner corner, outer corner, and यहाँ पे under eye bags पे. And now I'm using Birthday Suit ताकि हल्का सा highlight हो जाए मेरा under eye. सिर्फ caramel apply करती तो वो भी चलता, under eye बस highlighted नहीं रहता, but मुझे थोड़ा और coverage चाहिए था और under eye को highlight भी करना था. मैंने 15-20 second इसे ना अच्छे से बैठने दिया अपने skin में ताकि थोड़ा सा set हो जाए, क्योंकि हमें high coverage चाहिए. अब मैं जाके blend कर सकती हूँ इस concealer को. So मैं अपनी concealer brush की मदद से, this is Pack 272 brush, ऐसे pat करूँगी concealer को. And over my eyelid, I'm taking the concealer to cancel out the pigmentation over my eyelid. लग रहा है ना कंसीलर लगाया है. For foundation, I'll be using Born This Way foundation by Too Faced in the shade Praline. This is an exact match for my skin tone. ये foundation oxidize भी नहीं होता है मेरे skin पे, but ये महंगा है ये foundation. Alright guys, so 1 and 2 pumps. So मैंने करीबन 2 pump निकाले इस फाउंडेशन के. एंड फर्स्ट आई एम गोना डॉट इट ऑल ओवर माई फेस. थोड़ा सा डॉट ऑलरेडी लगा दिया है मैंने. ये फाउंडेशन का ना कवरेज और फॉर्मूला मुझे काफी ज्यादा पसंद है, इसलिए आज ये वाला फाउंडेशन यूज कर रही हूँ मैं. मैं एक अफोर्डेबल फाउंडेशन का ऑप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, यू कैन चेक द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. जहाँ कंसीलर अप्लाई किया था वहाँ मैंने फाउंडेशन अप्लाई नहीं किया. एंड आज मैं यूज करूंगी ब्यूटी स्पॉन्ज टू ब्लेंड द प्रोडक्ट इन टू माई स्किन.
और आप लोग देख सकते हो कितने इजीली और जल्दी ये ब्लेंड हो रहा है एंड दिस इज सच अ ग्रेट मैच. काश ये फाउंडेशन थोड़ा अफोर्डेबल होता सच में. ब्लेंडिंग द एंटायर फेस इज डन. आई एम गोना ज़ूम इन यू गाइस अ बिट मोर जस्ट टू शो यू हाउ माय फेस इज लुकिंग आफ्टर अप्लाइंग द फाउंडेशन. लग रहा है ना कि मैंने फाउंडेशन लगाया है. सो आई वेंट फॉर अ मीडियम कवरेज. मीडियम कवरेज के बाद भी सन बर्न यहाँ पे और एक्ने मार्क इज स्टिल पीकिंग थ्रू. सो उसके ऊपर मैं थोड़ा फाउंडेशन और अप्लाई कर देती हूँ जस्ट सो दैट आई कैन हैव लाइक अ फुल कवरेज एंड आई एम गोना ब्लेंड इट अगेन विद द हेल्प ऑफ माय ब्यूटी स्पंज. लेट्स सेट द मेकअप. फॉर दैट आई विल बी यूजिंग दिस कॉम्पैक्ट पाउडर बाय प्लम. दिस इज इन द शेड सनसेट ब्रॉन्ज. सो मैं ब्रश की मदद से सेट करूंगी पिकिंग सम प्रोडक्ट टैपिंग ऑफ द एक्सेस. फर्स्ट आई एम जस्ट मेकिंग श्योर देयर इज नो क्रीज. सो यूजिंग माय कंसीलर ब्रश एंड देन सेटिंग अंडर माय आईज ओवर माय आईलिड little bit on my cheeks and on my lips. Face ko maine set kar diya. Let's just do the eyebrows. Alia ke eyebrows isme itne zyada sundar lag rahe na is look mein. To main halke halke stroke se pencil ki madad se yahan pe eyebrows ko fill karungi. I want to go for that look ki lagna nahi chahiye ki eyebrows ko fill kiya hai. But obviously koi bahut hi paas se dekhega to usko to samajh mein aayega ki maine apne eyebrows ko fill kiya hai. Samne halke halke hair like stroke diye maine aur arc area pe bhi de deti hu main. Okay, fill both of my eyebrows. They are looking like sisters. They are not supposed to look like twins. All right. I'm going to be setting my eyebrows in place. और थोड़ा सा ना उनको वो separate करेगा eyebrow hair को तो वो और अच्छा लगता है वो look. Okay, eyebrow setting is done and this is how they are looking like. Let me give you a close-up shot. I also had to like film little extra यहाँ पे because I don't have much hair. I had to like match this eyebrow with this eyebrow. Eye look के लिए आज मैं Nykaa का beach side please palette use करूँगी. So I'll be picking this color, mixing that with this color, tapping off the excess. I'm going to apply this on my crease and all over my eyelid actually. और स्लाइटली यहाँ पे फ्लिक करूँगी वी शेप क्रिएट कर रही हूँ. फिर उसी ब्रश में मैं ये ब्राउन कलर पिक करूँगी टैपिंग ऑफ द एक्सेस एंड गोइंग टू अप्लाई दिस ऑन द आउटर हाफ अ बिट दोनों साइड एंड देन पिकिंग दिस एंटीक गोल्ड कलर इन माय रिंग फिंगर. गोइंग टू अप्लाई दिस ऑल ओवर माय आईलिड थोड़ा सा ऊपर तक. लेट्स ब्लेंड द एजेस. Guys, I forgot to switch on the camera while I was doing my lower lash line. So I mixed this color with this color and applied that on my lower lash line to contour my lower lash line. फिर से दिखा देती हूँ. Like that. और आप लोग देख सकते हो inner corner ना काफी अच्छे से highlighted है. So for that I'll be using this Molten Gold highlighter by Maybelline. For that I'll be using this Molten Gold highlighter by Maybelline in a very small precise brush and going to highlight inner corner. और ऊपर की तरफ लेके जा रही हूँ मिक्सिंग दैट विद दिस एंटी गोल्ड कलर. प्रॉब्ली उनके मेकअप आर्टिस्ट ने आईलाइनर अप्लाई किया है पतला सा या फिर काजलाइजर आईलाइनर. आई बी यूजिंग काजलाइजर आईलाइनर एंड आई एम मेकिंग श्योर कि बहुत ही पतला सा अप्लाई कर रही हूँ वेरी क्लोज टू माई लैश लाइन. आई एम ऑल्सो गोइंग टू टाइट लाइन माई अपर वाटर लाइन विद दिस. यू नो लैश लाइन की बहुत पास इसलिए भी अप्लाई कर रही हूँ ताकि जब मैं अपने आईज को ओपन करूँ तो आपको मेरा एंटी गोल्ड कलर और गोल्ड कलर दोनों दिखाई दे काफी अच्छे से. पेंसिल को शार्प कर देती हूँ मैं. पेंसिल की मदद से मैं इनर टियर डक एरिया को टाइटन करूंगी और लोअर लैश लाइन पे भी काजल हल्का सा अप्लाई करूंगी. ओके आई डिड द अदर आई ऑफ कैमरा और आप लोग देख सकते हो टाइटनिंग द इनर टियर डक एरिया जस्ट मेक्स अ ह्यूज डिफरेंस टू द आई लुक. नेक्स्ट स्टेप आई बी कॉन्टोरिंग. मैं ये स्टेप बिल्कुल स्किप कर सकती थी बट बिकॉज आई अप्लाइड फाउंडेशन ऑन माई फोरहेड एंड माई फोरहेड इज डार्कर एज आई टोल्ड यू गाइस तो अभी थोड़ा सा ऐशी लग रहा होगा. आई डोंट वॉन्ट की फिनिश्ड मेकअप लुक में भी वो ऐशी लगे सो इसलिए हल्का सा कॉन्टोर कर रही हूँ ताकि वो एशीनेस कम हो जाए और थोड़ा सा चीक बोन्स को भी कॉन्ट्रोल कर देते हैं इन सर्कुलर मोशन लाइक दैट. और जो भी प्रोडक्ट बच गया है मैं बस हल्का सा जॉय लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ. आलिया हैज अ वेरी चिजल नोज तो हल्का सा नोज को भी कॉन्टोर में कर ही देती हूँ. अब बस हल्का सा क्रिएटिंग टू स्ट्रेट लाइन एंड गोना ब्लेंड इट. फॉर मस्कारा आई बी यूजिंग कॉम्बिनेशन ऑफ दिस टू मस्कारा. दिस जस्ट गिव सो मच लेंथ टू द आई लैशेज एंड दिस इज गोन प्रोवाइड लिटिल बिट ऑफ वॉल्यूम दैट आई नीड फॉर माई आई लैशेज बिकॉज आई वोंट बी यूजिंग एनी फॉल्सीज और आलिया ने भी कोई फॉल्सीज अप्लाई नहीं किया है. फर्स्ट आई एम गोना कर्ल माई आई लैशेज. So first I'm going to use this Sky High mascara by Maybelline. I'm just going to wait for like 5 seconds or so. उसके बाद मैं दूसरा मस्कारा अप्लाई करूंगी. This is by Plum. तब तक मैं रिमूव कर देती हूँ एक्सेस प्रोडक्ट फ्रॉम द मस्कारा एंड लेट्स जस्ट अप्लाई दिस स्पेशली ऑन द आउटर हाफ ऑफ माय आईलैशेस. सी कॉम्बिनेशन कितना सुंदर लग रहा है ये दोनों मस्कारा का. देर इज लेंथ एंड देर इज वॉल्यूम और माय आईलैशेस ऐसा लग रहा है फॉल्सी अप्लाई किया है. लोअर लैशेस में भी मस्कारा अप्लाई करूंगी बट बहुत ही हल्का हल्का सा. आई कुड सी दैट आलिया का लोअर लैश इज नॉट दैट डिफाइंड विद मस्कारा. फॉर ब्लश आई बी मिक्सिंग दिस टू कलर. दिस इज लाइक अ न्यूड पीची कलर एंड दिस इज अ सालमन कलर. सो मिक्सिंग देम टुगेदर एंड अप्लाइंग दिस ऑन माई चीक्स
happen also on my chin. Abhi blush zyada lag raha hai, but kyunki ye powder blush hai na, this is gonna fade away. This is the first product that is gonna fade away from my skin. Toh thode der baad, kareeban ek ghante baad halka lagne lagega ye. Thoda sa nose pe se swipe kar deti hu, zyada nahi. Let's carve this blush in contour line, picking my compact powder in my beauty sponge. And one line yahan pe and ek line yahan pe aur lips ke aas paas acche se set kar deti hu fir se aur fir dome side ki madad se wahin pe blend kar dungi. Tap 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 tap. Please don't kill me for applying this lip liner for the zillionth time on my channel. This is Catsuit by Wet n Wild. Lips were feeling so dehydrated. Lip balm apply कर दिया मैंने. I'm gonna like leave it for 2 minutes. तब तक मैं face को set कर रही हूँ with some distance. You can fan your face or you can use your makeup sponge and press the setting spray furthermore into your skin. इनर कॉर्नर हाईलाइट थोड़ा सा फेड हो गया है तो उसको इंटेंसीफाई करने के लिए छोटे से ब्रश पे सेटिंग स्प्रे अप्लाई कर रही हूँ. हाईलाइटर को पिक किया एंड इंटेंसीफाइंग द इनर कॉर्नर हाईलाइट. Let's remove the excess lip balm. And for lipstick, I'll be using Plum Matte in Heaven lipstick in the shade Watermelon. So let me do my hair, wear my jewelry. I'll be right back. And this is the complete attire. Just like Alia, मैंने यहाँ पे white flower डाल लिया है, earrings डाल लिए, and I'm also wearing bindi. Now let's just talk about this makeup look. आपको zoom in और close up shots में देती हूँ. You guys can see that. ऐसा लग रहा है कि मैंने blush और contour लगा के रखा हुआ है. Because of this lip combo, ना natural color of my lip is also peeking through, which I do not mind. I think it just adds my own personal touch to this entire look. और different lips और different skin tone के ऊपर ये lip combo different लगेगा. ऑल्सो ये जो बर्न हील हो रहा है दैट इज ऑल्सो पीकिंग थ्रू, उसको थोड़ा और समय लगेगा, प्रॉब्ली 10 मोर डेज. ऑन द लेफ्ट साइड, ये साइड यू गाइस कैन सी दैट टेक्सचर इज विजिबल एंड दिस इज लाइक अ सेंसिटिव साइड. आई हैव टेक्सचर ऑन माय फेस. और फैक्ट तो यही है कि मेकअप इज गोना लुक लाइक मेकअप, इट इज नॉट गोना लुक लाइक सेकंड स्किन बिकॉज मेकअप सिट्स ऑन योर स्किन. ऑल्सो देर आर अदर फैक्टर्स दैट अफेक्ट्स द वे योर मेकअप इज लुकिंग लाइक इन रियल लाइफ. अभी मैं अपने फुल HD कैमरा से फिल्म कर रही हूँ और मैंने दो लाइटिंग सोर्स लगा के रखा हुआ है. एक रिंग लाइट बड़ा सा यहाँ पे राइट साइड में लगा के रखा है, एक सॉफ्ट बॉक्स लेफ्ट में लगा के रखा है. सो आई एम गेटिंग लॉट ऑफ लाइट ऑन माय फेस. और पता है कैमरे की सेटिंग को भी चेंज करोगी ना तो मेकअप डिफरेंट लगेगा. लेट मी जस्ट एडजस्ट द ISO अ बिट एंड शो यू व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. कैन यू सी थोड़ा सा ब्राइट हो गया मेरा मेकअप. लेट मी जस्ट रिड्यूस दिस टू द नॉर्मल वन. सो डिफरेंट कैमराज में और डिफरेंट कैमरा की डिफरेंट सेटिंग्स में मेकअप डिफरेंट लगेगा. बहुत हीटो ट्राई करने के बाद आई हैव एडजस्टेड दिस एंटायर सेटअप अकॉर्डिंगली ताकि मेरा मेकअप एज क्लोज टू रियलिटी दिख सके आप लोगों को. अभी भी मुझे लग रहा है कि 19-20 तो होगा ही. यू नो नेचुरल लाइट से भी फर्क पड़ जाता है, डिफरेंट फोन से फर्क पड़ जाता है कि कैसा आपका मेकअप लग रहा है. फ्रंट कैमरा, बैक कैमरा, इन सारी चीजों को आप इंक्लूड करो, फैक्टर को इंक्लूड करो बिफोर यू कंपेयर योर सेल्फ टू समवन एल्सेस फेस एंड मेकअप. और यार गाइस, ऑन दैट नॉट, दिस वाज द वीडियो फॉर टुडे. डेफिनेटली दिस इज अ वेरिएबल लुक. पहले ही बेस मैंने फुल कवरेज रखा है बट लाइट बेस है मेरा. और क्योंकि आईज, कॉन्टोर, ब्लश सब एड हो गया है ना, तो दिस इज लाइक अ फुल ग्लैम लुक. आप इसे डेफिनेटली स्पेशल ओकेजन जैसे करवा चौथ, दिवाली में भी पहन सकते हो. सो आई होप यू फाउंड टुडेस वीडियो इन्फॉर्मेटिव, हेल्पफुल एंड लर्न समथिंग न्यू फ्रॉम टुडेस वीडियो. लाइक दिस वीडियो, शेयर दिस वीडियो विद फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब इफ यू हैवंट ऑलरेडी. And I'm gonna see you guys pretty soon with a brand new content on my channel. Hint, hint, kali mil rahi hai main aapse.